नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे हिचकी के बारे में, जिसे हम हिकअप्स कहते हैं। हिचकी सभी को कभी न कभी बार तो होती ही है, मगर अपने आप आती है और हिचकी कभी-कभार चली भी जाती है। मगर कभी-कभार ऐसा होता है कि हिचकी बहुत समय तक रहती है, पूरे दिन रहती है, 1-2 दिन रहती है। तो इसके लिए होम्योपैथी में एक बेस्ट होम्योपैथिक मदर टिंचर है, जिनसेंग। जिनसेंग आप 10-10 बूंद दिन में 3 टाइम हल्के गुनगुने पानी में आधे-आधे घंटे के गैप में इस्तेमाल करें। कम से कम 3 से 4 बार आप इस्तेमाल करें, आप देखेंगे आपको जिनसेंग मदर टिंचर यूज़ करने से जो आपकी हिचकी आ रही थी कंटिन्यूटी में, उसको आराम पड़ जाएगा।